Kuşla? Hi. How are you doing? Good to see you. Very well. You smell wonderful. Huh? All of us have been family meeting. How are you? How are you doing? Nice, yeah. First class? I had lunch or dinner with my friend. Ah. Ah, this is in Ajay. The hell? Yeah. Thank you.
Are Live, a concert to raise awareness on organ donation in India by Organ India, Organ Receiving and Giving Awareness Network, an initiative of the Parasha Foundation. I'm Anika Parasha. We would like to extend a very warm welcome to our chief guest, Padma Shri Dr. Jagdish Prasad, Director General Health Services, for wholeheartedly supporting Organ India and the cause of organ donation. Under his tenure, there have been big strides in the awareness of organ donation across India, as well as the launch of NOTTO, the National Organ Transplant and Tissue Organization, the apex authority on organ donation and transplant in India. We also welcome Shefali Manjal and Mr. P. Khanna from Hero Corporate Service Private Limited, who have always been the first to generously and unconditionally support us in any big event that we have held. They have truly been our heroes. A big thank you to Arjun Sharma and the entire team from Select, as well as Mr. Karan Channa of the Amira Group, Dr. Jyotsna Suri of the Lalit, who have been our biggest contributors in the past 2.5 years. Without their timely support and confidence in us, Organ India would not be where it is today. And last but not least, thank you to all our partners, friends, and family who have contributed towards the cause. You all know who you are. You have helped us over the past few years without so much as blinking an eyelid, going above and beyond what can be expected from you. I would also like to thank all the donor families and recipients, all the transplant teams, and the doctors from across India who have encouraged and helped us with all that we do. We thank each and every one of you from the bottom of our hearts. 4 years ago, we discovered that my mother, Mrs. Kiti Parasha, had to have a heart transplant if she needed to live. Her sister, Mrs. Medha Jalota, my aunt, the wife of Sri Anup Jalota, had a heart transplant 14 years ago, and we tragically lost her a year ago after a second but unsuccessful heart transplant. My mother was told she had 18 months within which to get the transplant done. So what were we to do? We didn't know. What we discovered was that there was no one to guide us about organ transplantation and no one agency to help us understand the situation in Delhi and in India. We found out that there were very few organ donations happening in Delhi NCR and that waiting for a heart here would be a very long wait. Eventually, we moved to Chennai, and that is the city which gave my mother a new life and a new heart. In the midst of this, Organ was born, initially just an idea with two people, with two very clear goals: to raise awareness on organ donation across India and to help those facing organ failure to get the right help and to know what their options are. From then on, I'm proud to say we've come a long way from publishing the first ever research report on organ donation in Delhi NCR to creating an online transplant guide where people need to go to only one hub to get information and be connected to all the right resources. We've conducted on-the-ground awareness sessions, produced multiple films on transplant, have built a strong database via our online pledging facility where we dispatch donor cards on a weekly basis and send the details forward to NOTTO to add to the national registry. Organ India, for the first time, brings together the wisdom and experience of medical experts in a blog on organ donation and transplant, and we have achieved a monopoly in the social media space in just a short span of 2.5 years. I urge all of you to spread the word and support us through funds, time, or in any way you wish. This cause, which in some manner affects every family the world over, has yet not garnered enough evangelists right here at home in India. Now I'd like to call upon stage my friend Sunaina Singh, who has given a new meaning to friendship and loyalty by taking on the mantle of this cause so important to my family and driving it with passion, determination, and resilience. Sunaina, thank you for making my dream yours. Please take us through the rest of the evening. Thank you, Anika, and thank you all for coming here today to support us. Could I please welcome on stage our chief guest, Director General of Health Services, Dr. Jagdish Prasad, to light the lamp and say a few words. I would also like to call Sri Anup Jalota to come and light the lamp, as well as Mr. Khanna, Business Head, Hero Corporate Services Limited, as well as Shefali Munjal. Mrs. Kirti Parashar, could you please also come and light the lamp?
Dr. Prasad, could you please come and say a few words? Good evening to all. Sri Anup Jalota ji and the organizers, family, I'm happy to be here and really thanks to the organizer that he is taking all the pain to making the awareness of the organ donations in the country. This is just to inform you that brain death, when it was notified in 1994 in the country, when at that time the Prime Minister was the Rajiv Gandhi, and he came from England and told that why not this brain death should be declared and the organs should be transplanted. And this act was passed in 1994. And the first heart transplant was done in All India Institute of Medical Science in 1997, afterwards. Because that time people used to see that until the heart stops, we cannot declare the man, this man is dead. But then long time back, in 1967, Christian Bernard in South Africa realized that brain death is a death. And he performed the surgery on 22nd December 1967. The patients survived for 18 days. And there were lots of controversy in the USA that how the Christian Bernard can declare a patient as a brain death, as a death. He says, yes, brain death is a death. And they were doubting that how he's doing, because before him, Dr. Sambe in California was experimenting with the transplant, heart transplant. So he says, I have done the transplant and then I will do within a month. And then he did successfully on 2nd January 1968, second heart transplant. And you will be surprised to know that the patient of him, by him, operated by him, of the heart transplant are still living and more than 23 years. So this is the things which happen, and fortunately, I got the opportunity to go Cape Town 4 days back. I was in Cape Town and I saw his whole theaters, how the things was done. I just want to emphasize upon the audience that our country is very far behind the organ donations because of the reason that there's a lack of awareness, there is a religious way in the ways coming. You must know that now the longevity has increased, and same way non-communicable disease like heart disease, lung disease, respiratory disease and liver disease has become prominent and prominent, and 63% of deaths in the country or in the world even occurs because of these non-communicable and cancer, non-communicable disease. And at the moment, it is roughly estimated that we require at least more than 2 lakhs renal transplant, more than 50,000 at least patients who requires cardiac transplant, cardiomyopathy, they require cardiac transplant, and at least more than a lakh, nearly lakhs require the liver transplant. See, there are lots of complications when the donors gives the kidney or liver to the recipients, living donors. Heart cannot be given because the heart, there is no life. Heart is only given when there is a brain death. But now the newest step has been taken recently in Australia, that now even the heart stops when really death occurs now. And you can keep the heart for nearly 6 hours by the perfusion technique, and you can do the transplant. So this is the new jump in the transplant way it is occurring. And for 24 to 48 hours, you can keep the kidney, liver alive by the perfusion technique. So these are the new things which has come up in the science in the recent 2015, and people have started practicing. The government of India has taken a step by forming the National Organ Tissue Transplant Organization in the head office in Safdarjung Hospital. And we have made 6 regional centers all over the country.
One is in Chennai, other is in Maharashtra, Bombay, KM Hospital, Bombay. One in Chandigarh, one is in Calcutta, one is in Northeast. And we have made about six state tissue organization centers. And the purpose of this is to interconnect, make the recipients, make the donors, a list of the recipients who are waiting for the surgery, so that they can be given donors. Suppose some donor is available in one city and the recipients are not matching in that hospital particularly. The recipient can be found by the organizer, by the organizations, and they can identify that this group of patients are waiting since a long time in this hospital, so that this organization can help them in making that organ available for that purpose. Government of India has taken the second step that they are providing transplant coordinators. The transplant coordinator is very, very important role to play in the transplant. I am just telling you because the Spain, which is the maximum doing the transplant in the world, 35 per million population, whereas we do 0.3 million per million population, so 0.3%, and they do about 35 per million population. And that happens because the transplant coordinator is an anesthetist, and he took all the pain. And transplant coordinator is the main persons who are really helpful in making that disease transplants success in our country. Keeping that way in the concept, the government of India is spending now, giving to all ICU, all government hospitals, wherever there is ICU, to keep a two transplant coordinators and do the purpose. Even we have taken a further step that any poor patients, BPL patients, goes under transplant, renal or heart or liver transplant, and if they require immunosuppressive therapy, the government of India bears that cost. Even in some private hospitals, the disease is there, and till the transplant takes place, the cost of the patients will be bear by the government of India. So these are the few steps has been taken. Now I think until unless there is a social movement, this cannot happen. And recently, a month back, in Man Ki Baatein, our Prime Minister has spoken about the organ transplants, and that has given a light, and it has spread like anything in the whole country. And we found the response is very, very good. And recently, we awarded the Chennai as one of the best states doing the maximum disease organ transplants. So we have awarded their health minister in the 2 weeks back only. And it is said, God always say that we need your soul in the heaven. We don't need your organ. Organ is needed on the earth. So keep the organ on the earth and come with soul only. We don't need your soul, because we have given the soul to your mother tomb. Organ has come from the earth. So keep the organ on the earth itself, because they are more in need than in the heaven. So I think this is the message which we want to give to all the people, that keep in the, after the death, you can survive. Your children, your parents, your brother, your sisters can be survived, can be seen through somebody eyes, through somebody heart, through somebody renal, somebody livers. And this is one of the, I think, the best gift anybody can give. I remember my life, a student life, that whenever I used to feel a stress about myself, I used to go and give my blood donation. So mujhe lagta tha ki maine kuch kaam kiya blood donate karke. So I think this is one of the best gift anybody can give, even after death. Nothing better than anybody can give the organ transplant. And I think I'm really happy that such organization has come forward to make the awareness about the organ transplant. And I think that people like Sri Anup Jalota ji, if come forward for the organ transplant, I think our country will go far ahead in organ donations and organ transplant, and the patient which we are losing every year, about renal patients, kidney patients, and heart patients, can live longer lives.
because of now new immunotherapy, there is hardly any complication in any transplant. It used to occur about 5-10 years max. With that few words, again, I give thanks to her and her mother, I'm seeing. I'm happy that she has been operated by one of my batchmates, Dr. Balakrishna. We did together cardiac surgery in KM Bombay. We together general surgery in All India Institute of Medical Science. He went to Chennai, I stay in Delhi, and then I'm here with you. And thank you very much for calling me. Thank you very much, Dr. Prasad. Before going any further, I'd like to share a short film that we have produced on organ donation. Whoever pledges their organs is a hero, and whoever ultimately donates them are heroes many times over for the various people whose lives they've saved. But for me, the bigger heroes are the families of the donors, on whose shoulders comes the responsibility and the possibility of donating the organs of their loved ones. They brave the worst tragedies of their lives and turn them into something miraculous. Some of them are here with us today and have relived their experiences in this film so that the world understands that organ donation is less about death and more about life. अरे 20 साल का बाकी अपनी उम्र से ज्यादा उसको जीवन का तजुर्बा था जीनियस था मेरा वो मस्त आज के दिन में जीने में विश्वास रखने वालों में था वो कहता था कल हो ना हो आज जियो दोस्तों के साथ घूमना हर काम में पंक्चुअल था परफेक्ट था जीवन में मेरा अनमोल ही था अपने नाम की तरह वो अनमोल ही था अमन he was full of life and very very naughty jovial making friends he used to make friends everybody he was very fond of cycling so he used to cycle around the whole sector talk to everybody make friends with everybody go to the parks and everywhere and I remember once in childhood he like took all the sector children to another park across the road and everybody got so annoyed with him and then like you know he was like a leader kind of a person and but the only drawback was he was suffering from asthma and but still he was no less in any way he was so full of life that right till the end he wanted to participate in everything anytime he would get ill and he was lying in the hospital upstairs if there was a hospital dinner and the doctors came to invite him he would from his hospital room want to get ready and he would get ready and go for dinner and come back and get admitted again and poor things he could not say very much to him even if they thought he was doing something wrong being the chairman he would overrule everybody to bola main ja raha hu phone aa rahe mere doston ke to ye wahan gaya to main kaha raat ko 11 baje tak aa jiyo beta कह लगा तो 11:30 बजे आऊँगा मैं पापा फिर ये काफ़ी देर तक नहीं आया तो मैंने फ़ोन करा कह लगा पापा मेरे दोस्त की बाइक ख़राब हो गई थी मैं उसको छोड़ के इंदिरापुरम आया वो मैं आ रहा हूँ आधे वापसी में हूँ 5-7 मिनट में पहुँच जाऊँ उसके 10 मिनट बाद मेरे को फ़ोन आया कि ऐसे एक बच्चे का एक्सीडेंट हो गया उसकी जेब से हमने मोबाइल निकाला है लास्ट कॉल आपकी है Tuesday around 2:30 I turned my face towards him and I saw him sitting up on the bed I asked him what happened Aman he's saying mama saans nahi aa raha that day he said I'm coming over to your place in the evening for a cup of tea I said sure come and at 9:30 he told the cook why don't you do one thing I can't get up I'm very tired can you get me my drink where I'm sitting straight after saying that sentence his head tilted to the side तो उन्होंने मेरे को फोन करके बोल दिया आप हॉस्पिटल ले जा रहे हैं आप हॉस्पिटल ही आ जाओ हम हॉस्पिटल चले गए आई क्विकली स्विच्ड ऑन द लाइट्स आई वोक हिम अप एंड वी सॉ हिज फेस ग्रोइंग अ लिटिल पेल सो लाइक विदाउट वेस्टिंग इवन 2 मिनट्स वी जस्ट पुट हिम इन द कार एंड वी टुक हिम टू द हॉस्पिटल तो डॉक्टरों ने मेरे को उसी टाइम बोला कि आपका बच्चा डेंजर जोन में है इसके ब्रेन में कट है स्वेलिंग है ब्लीडिंग है
आंखें रिस्पॉन्ड नहीं कर रही हैं, आंखें फैल गई हैं इसकी। तो मेरे को एहसास तो हो ही गया था उसी टाइम ही डॉक्टर के वर्ड से ही कि बाजी हाथ से निकल गई। Within like 5 minutes, I think he was in the ICU, but we had nearly lost him. His oxygen had not reached his brain, so there, like I think they tried to give him some shocks and revived his heart, and then they put him on life support. And when we reached the hospital, he was lying very, very still, and they had a whole lot of tubes and machines and things attached to him, and the doctor said 95% of his brain, they'd done his scan, his CT scan, and found 95% of his brain had got clouded with blood. There was a huge aneurysm which had burst. 3 days baad 10 tarikh ko doctors ne bataya mere ko ki iski brain death ho gayi. Till Saturday we kept hoping like something would improve, something, but nothing really did. Then like on a Friday, the doctor really had no hope. The head of the ICU, where Dad was actually lying, he came up to me and said, I want to ask you something, but don't get upset if my question disturbs you. And he said, we would just want to ask you, are you ready to donate his organs? Satsang par gaye the hum. To wahan ek Pankaj Kapoor ji ki documentary dikhai rahe the ki ek company ka owner अपने एक एम्प्लॉई को अपनी किडनी दान दे के आता है। तो उसके 7 दिन बाद ही अनमोल का एक्सीडेंट हो गया। जिस दिन मुझे डॉक्टरों ने बोला कि इसके सारे ऑर्गन सही काम कर रहे हैं पर ब्रेन काम नहीं कर रहा, ऑर्गन वर्ल्ड दिमाग में क्लिक आते ही क्लिक हो गया कि इसके ऑर्गन भी डोनेट करने, आंखें तो करनी थी। I have read an article in the newspaper and also once in Femina. And I said, like, I've heard of eye donations, but I've not heard of organ donations. We just discussed, okay, like, if ever we, one of us, whoever goes first, the other should donate the organs if possible. So I told the doctor. And the day of today, keep my Anmol safe. Today is Sunday. आज का दिन इसे बचा के रख लो किसी कीमत पर। डॉक्टर बोला, ऐसा क्यों बोल रहे हो? मैं कहा, मैं इसके ऑर्गन डोनेट करूंगा, आज संडे, आज कुछ नहीं हो पाएगा। डॉक्टर साहब ने मेरे को गले लगाया। They said we want it all on paper that you have agreed, because there are a lot of people who agree. And the next day they change their mind, and by then it's too late sometimes. फिर हमसे साइन करवाए, डॉक्टर ने तो हमको उस टाइम भी बोला, अगर आप नहीं देना चाहते तो आप पे कोई जबरदस्ती नहीं है, क्योंकि ये सरकारी हॉस्पिटल में है, यहाँ आपका कोई बिल नहीं आएगा, जब तक जिएगा हम रखेंगे इसको वेंटिलेटर पर, आप अभी भी डिसाइड कर लो, नहीं देने की इच्छा तो कोई बात नहीं। मैं कहा, नहीं डॉक्टर साहब, यू नो दैट इज द ओनली थिंग दैट गिव्स अस स्ट्रेंथ आउट ऑफ हिज डेथ. Nothing else gives us strength. The only fact that we could make him live on, and the fact that you know, he's still there somewhere. Doctor log bolte hain 34 logon ko lagaya hai. Anmol ki skin bhi li thi. Doctor ne humse request kari raat 2:30 baje ki hum iski skin le le. Ye bahut logon ke kaam aati hai. Main kaha, aap tak sab dhol lena chaho le lo. After donating his organs and getting all the feedback that it's saved so many people, and I can go past his room also, you know, without having this tears in my eyes, because I feel it's been a great, like, his life has not been wasted. And that feeling was so good inside me when I went home that night, that even in death he has helped people and gone. How lovely. And I was only the facilitator, I'm not even the giver. That's the best part. It's his body, his organ. I'm only the facilitator. So do I have a right to say no in something like this? Daan karne se badhta hai.
पुण्य करना चाहिए, सब धर्म ग्रंथों में लिखा है और दुनिया दान करती है। अब शरीर के बारे में कहते हैं लोग कि अगर हम आंखें दान कर देंगे तो अगले जन्म हमें आंखें नहीं मिलेंगी। फिर उनसे पूछो अगर जो चीज दान करने से नहीं मिलेगी तो फिर अंग का दान क्यों करते हो, धन का दान क्यों करते हो, फिर अगले जन्म तुम्हें अंग भी नहीं मिलेगा, धन भी नहीं मिलेगा। इन योर लाइफ यू कैन गिव ऑल द मनी यू वांट बट यू कैन नॉट गिव लाइफ विद मनी। दिस इज बियॉन्ड एवरीथिंग। दिस काइंड ऑफ गिविंग इज द अल्टीमेट गिविंग। आई फील दिस इज द अल्टीमेट गिविंग। I would like to now call Mr. P. Khanna, Business Head, Hero Corporate Services Limited, to come on stage and introduce Anup Ji. Very good evening, ladies and gentlemen, our Honorable Chief Guest, Dr. Jagdish Prasad, Mrs. Parashar, members of the Parashar family, and ladies and gentlemen who all have come all the way for this noble cause and the evening which is directly related to this noble cause. Thank you so much for coming. Before I invite the star performer of the day, I would just like to say a few words that we, as we represent Hero Corporate Service Limited, we are very privileged to be associated with this noble initiative of the Parashar Foundation. And somewhere down the line, we basically find a synergy in the corporate philosophy at Hero and what Parashar Foundation is doing. So we always look at how we can do whatever little we can do for the society and return what we have got earlier. So this is where the synergy lies, and we are really grateful and honored to be privileged with this initiative, and we hope that we would be able to help this cause in future too. Ladies and gentlemen, as you know that we've already seen this very explicit film which conveys the message very, very clearly that how important is the organ donation in today's society, and the ailments and the types of diseases we are seeing in and around us. And with such a noble cause, all I can say is that whoever we are here in this August gathering, you know, there's a term in medical terminology that we call carriers. So normally it is taken in a very negative terminology that carrier is normally called as a carrier of diseases. But my only humble submission and request to all of us here is that we should act as carriers to spread this message, which is very, very important. And the more we do and realize, the first is the self-realization which comes, and then we can possibly pass on this message further. So let us act as carriers for spreading this message, undoubtedly, and I'm sure we can do whatever we can. And if you really say, I have a very small phrase which is very apt to this, that all of us here, we can't help everyone, but everyone can help someone. So with that message, let us see what little we can do in our own capacity and spread this message and help the initiative which is there, and it is being taken, even being endorsed by the Government of India on a very, very serious note. So thank you for that part. And
I have also been assigned the daunting task of introducing the performer of the day, Mr. Anup Jalota. Mr. Anup Jalota needs otherwise no introduction. He's so well known, he's so famous. He's an expert in his genre, and people know that he's been called as Bhajan King and so on and forth, so on. He's got so many names attached to his thing. And before I actually say a few lines about him, can I request Mr. Anup Jalota to come on the stage, please? Can you help us with a loud round of applause? It is a matter of extreme privilege and at the same time a very, very big coincidence that I have the privilege of introducing Mr. Anup Jalota, whom I know on a personal note, I don't know for how many years, and my association goes back to almost 30 years plus with him. And as I call Anup Bhai on a personal note, I know him from the days when I was in half pants and he had started wearing trousers. So he, apart from being a performer par excellence for bhajans and ghazals, which all of us know, he has his own style, he has his own way of enthralling the audience. And more than that, he is a human being par excellence too. He is such a perfect blend of humility, love, respect, regard, and concern to social issues for which he is here amongst us. We are honored to have him here. And without taking too much time, I would request him to start the concert. And thank you so much, all of you, please. काफी सीरियस बातें हो गई हैं. अब मैं आपको एक मजेदार बात बताता हूँ. मेरी वाइफ मेधा का जब हार्ट ट्रांसप्लांट हुआ, तो उसके बाद उसने आँख खोली. उसको एक अमेरिकन यंग मैन, कुछ 20 साल का लड़का था, उसका हार्ट मिला था. तो जब उसने आँख खोली तो मैं सामने खड़ा था और मेधा ने मुझे कहा, हाय पीटर, हाउ आर यू. तो कुछ जिंदगी में हर दुख में मजा ढूंढ लेना चाहिए, तभी जिया जा सकता है. मुझे जब को 3 साल पहले पद्मश्री मिला, तो मैं उस वक्त बॉम्बे एयरपोर्ट पे खड़ा था और मुझे फोन आया होम मिनिस्ट्री से, थी जी आपको हम इस बार पद्मश्री देना चाहते हैं, आप एक्सेप्ट करेंगे? तो मैंने कहा, हाँ जी, मैं ज़रूर एक्सेप्ट करूँगा. और उसके बाद मैंने सबसे पहला फ़ोन अपनी माँ को किया कि आपको बड़ी खुशी होगी जान के कि मुझे इस साल पद्मश्री मिल रहा है. तो मेरी माँ ने कहा कि बहुत अच्छी बात है, अब आज से ज़रा ठीक से गाना. अपने साथी कलाकारों से आपका परिचय करा रहा हूं. गिटार पर अजय मिश्रा, वायलिन पर श्री पात्रा जी, देवेंद्र तबले पर और साइड दम पर अनुरोध जैन. ऐसी लागी लगन मीरा हो गई मगन, ये भजन मैं आपको नहीं सुनाऊंगा. सारे गा पा धा पा मा धा पा, सारे गा पा धा पा धा मा धा पा, धरे गा धा पा धरे, रे मा पा धा पा धरे नी धरे.
रेगा पागरे सारे निसा गरे सा है आँख वो है आँख वो जो शाम का दर्शन किया करे है शीश जो प्रभु चरण में वंदन किया करे बेकार वो मुख है बेकार वो मुख है जो रहे व्यर्थ बातों में बेकार वो मुख है जो रहे व्यर्थ बातों में मुख वो है जो हरि नाम का सुमिरन किया करे हीरे मोती से नहीं शोभा है हाथ की है हाथ जो भगवान का पूजन किया करे मर कर भी अमर नाम है उस जीव का जग में प्रभु प्रेम में बलिदान जो जीवन किया करे ऐसी लागी लगन ये जो लंबी सांस है इसका राज मैंने किसी को नहीं बताया आज तक लेकिन आप लोगों को बताना चाहता हूं ये लंबी सांस का राज है बाबा रामदेव के प्राणायाम एक आदमी बाबा रामदेव के प्राणायाम किया करता था बड़ी अच्छी सेहत हो गई उसकी 105 साल की उम्र में उसकी मृत्यु हुई ऊपर पहुंचा तो स्वर्ग के दरवाजे पर एक बड़ी खूबसूरत अप्सरा ने उसको वेलकम ड्रिंक देके उसका स्वागत किया वेलकम टू स्वर्ग मजा आ गया उसे और आगे गया एक और अप्सरा आई उसने आके गुलाब के फूलों की माला उसके गले में डाली वेलकम टू स्वर्ग मजा आ गया उसे और आगे गया एक और अप्सरा आई उसने आके एक आइटम डांस करके दिखाया वेलकम टू स्वर्ग तबीयत खुश हो गई उसकी वो सोचने लगा कि ये बाबा रामदेव के चक्कर में मैं लेट हो गया आने में तो अगर आप लोग प्राणायाम कर रहे हैं तो ये नुकसान हो सकता है ऐसी लागी लगन ऐसी लागी लगन लागी लागी रे लगन लागी लागी रे लगन ऐसी लागी लगन मीरा हो गई मगन ये गाना तो हम लोग सब मिलके गा सकते हैं तैयार हो जाइए एक लाइन में गाऊंगा उसे आप दोहराएं ऐसी लागी लगन मीरा हो गई मगन ऐसी बहुत अच्छा गाते हैं आप लोग एक बार और ऐसी लागी लगन मीरा हो गई मगन वो तो गली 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 हरि गुण गाने लगी ऐसी लागी लगन
मीरा हो गई मगर वो तो गली गली हरी बुन गाने लगी महलों में पली बन के जोगन चली महलों में पली बन के जोगन चली मीरा रानी दीवानी कहाने लगी ऐसी लगी लगन मीरा हो गई मगर वो तो गली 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 हरी गुन गाने लगी ऐसी लगी लगन सुंदर पंक्तियां हैं कोई रोके नहीं कोई टोके नहीं मीरा गोविंद गोपाल गाने लगी कोई रोके नहीं कोई टोके नहीं मीरा गोविंद गोपाल गाने लगी बैठी संतों के संग रंगी मोहन के रंग मीरा प्रेमी प्रीतम को मनाने लगी वो तो गली गली हरी गुनगाने लगी ऐसी लगी लगन मीरा हो गई मगन वो तो गली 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 हरी गुन गाने लगी महलों में पली बन के जुगन चली मीरा रानी दीवानी काने लगी ऐसी लगी लगन राणा ने विष दिया मानो अमृत पिया राणा ने विष दिया मानो अमृत दिया सानी धानी धव धव गव गर गर नी धनी पद नी तंत पद नी तंत धनी तंत धनी तंत धनी तंत नी सर नी तंत नी सर नी तंत नी सग नी तंत नी सर रे नी सग ग नी सर रे नी सा मामा नी सर रे नी सा ग ग नी सा घगर मामा का पापा वा धा धा पानी नी दा सा नी दा पराना ने विष दिया मानो अमृत मीरा सागर में सरिता समाने लगी दुख लाखों सहे मुख से गोविंद कहे मीरा गोविंद गोपाल गाने लगी वो तो गली गली हरी गुन गाने लगी ऐसी लगी लगन मीरा हो गई मगन वो तो गली गली हरी गुन गाने लगी महलों में पली बन के जुगन चली मीरा रानी दीवानी कहने लगी ऐसी लगी लगन मीरा हो गई मगन ऐसी लगी लगन मीरा हो गई मगन ऐसी लगी लगन मीरा हो गई मगन अच्युतम केशवम कृष्ण दामोदरम अच्युतम केशवम कृष्ण दामोदरम राम नारायण जानकी वल्लभम राम नारायणम जानकी वल्लभम कौन कहता है भगवान आते नहीं कौन कहता है भगवान आते नहीं कौन कहता है भगवान आते नहीं तुम मीरा के जैसे बुलाते नहीं तुम
कहीं राखी जैसे बुलाते नहीं अच्युतम केशवम कृष्ण दामोदरम राम नारायणम जानकी वल्लभम कौन कहता है भगवान खाते नहीं कौन कहता है भगवान खाते नहीं कौन कहता है भगवान खाते नहीं बेर शबरी के जैसे तुम खिलाते नहीं बेर शबरी के जैसे तुम खिलाते नहीं अच्युतम केशव कृष्ण दामोदरम अच्युतम राम नारायणम जानकी वल्लभम कौन कहता है भगवान सोते नहीं कौन कहता है भगवान सोते नहीं कौन कहता है भगवान सोते नहीं माँ यशोदा के जैसे तुम सुलाते नहीं माँ यशोदा के जैसे तुम सुलाते नहीं अच्युतम केशवम कृष्ण दामोदरम अच्युतम केशवम राम नारायणम जानकी वल्लभम कौन कहता है भगवान नाचते नहीं कौन कहता है भगवान नाचते नहीं कौन कहता है भगवान नाचते नहीं गोपियों की तरह तुम नचाते नहीं गोपियों की तरह तुम नचाते नहीं अच्युतम केशवम कृष्ण दामोदरम अच्युतम केशवम कृष्ण दामोदर राम नारायणम जानकी वल्लभम राम नारायणम जानकी वल्लभम राम नारायणम जानकी Dani zare ga zare ni sa da sa. Dani zare ga zare ni sa da re ga re. Sa re ga ma da re da ma re ga re sa. Ghazal mein bandisho alfaz hi nahi kaafi. चंद शेर मिला दीजिए तो गजल बन जाती लेकिन इतना काफी नहीं है और भी कुछ चाहिए इसमें गजल में बंदिशों अल्फाज ही नहीं काफी जिगर का खून भी कुछ चाहिए असर के लिए जिगर का खून भी कुछ चाहिए असर के लिए तुम्हारे शहर का मौसम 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 आजकल बहुत अच्छा मौसम हो रहा है तुम्हारे शहर का मौसम फैसल उल जाफरी साहब का कलाम है और
आजकल जो शहर का मौसम हो रहा है उसके ऊपर ही ये शेर कहा गया। तुम्हारे शहर का मौसम, तुम्हारे शहर का मौसम, तुम्हारे शहर का मौसम बड़ा सुहाना लगे, तुम्हारे शहर का मौसम बड़ा सुहाना लगे। मैं एक शाम चुरा लूं अगर बुरा न लगे, मैं एक शाम चुरा लूं अगर बुरा न लगे। तुम्हारे शहर का मौसम बड़ा सुहाना लगे, मैं एक शाम चुरा लूं अगर बुरा न लगे। तुम्हारे शहर का मौसम लाजवाब शेर है, गौर कीजिए। जो डूबना है, जो डूबना है तो इतने सुकून से डूबो। ये डूबने का नया अंदाज है, सुकून से डूबो। जो डूबना है तो इतने सुकून से डूबो, डूबो डूबो। जो डूबना है, जो डूबना है तो इतने सुकून से डूबो कि आस पास की लहरों को भी पता न लगे, कि आस पास की लहरों को भी पता न लगे। तुम्हारे शहर का मौसम तुम्हारे बस में अगर हो, तुम्हारे बस में अगर हो तो भूल जाओ हमें, तुम्हारे बस में अगर हो तो भूल जाओ हमें, भूल जाओ हमें, भूल जाओ तुम्हारे बस में, तुम्हारे बस में अगर हो तो भूल जाओ हमें, तुम्हें भुलाने में शायद हमें ज़माना लगे, तुम्हें भुलाने में शायद हमें ज़माना लगे। तुम्हारे शहर का मौसम आखिरी शेर पेश कर रहा हूं। यह गजल मैंने कुछ 30 साल पहले, बल्कि 32-33 साल पहले रिकॉर्ड की थी। तब यह शेर उसमें रिकॉर्ड नहीं किया था, मुझे हाल ही में मिला है, मैं आपको सुनाता हूं।
कुछ इस कदर, कुछ इस कदर तू मेरे साथ बेवफाई कर। कुछ इस कदर तू मेरे साथ बेवफाई कर, कुछ इस कदर तू मेरे साथ बेवफाई कर कि तेरे बाद कोई और बेवफा न लगे, कि तेरे बाद कोई और बेवफा न लगे। तुम्हारे शहर का मौसम बड़ा सुहान लगे, मैं एक शाम एक शाम चुरा लूं अगर बुरा न लगे। तुम्हारे शहर का मौसम, तुम्हारे शहर का मौसम, तुम्हारे शहर का मौसम। तुम इतना जो मुस्कुरा रहे हो, जगजीत सिंह साहब की आवाज को कभी भुलाया नहीं जा सकेगा। आज की महफिल में जगजीत साहब के छोटे भाई करतार सिंह बैठे हुए हैं। करतार जी आगे आइए। इच्छा बैठे सब हॉल आपका। करतार जी की आवाज भी बिल्कुल जगजीत सिंह साहब जैसी। मैं भी आपको इनकी आवाज का एक नमूना जरूर पेश करूं। गॉडलेस एक इनको दीजिए। तुम इतना जो मुस्कुरा रहे हो, तुम इतना जो मुस्कुरा रहे हो, क्या गम है जिसको छुपा रहे हो, क्या गम है जिसको छुपा रहे हो। तुम इतना जो मुस्कुरा रहे हो, आंखों में नमी हंसी लबों पर, आंखों में नमी हंसी लबों पर, आंखों में नमी हंसी लबों पर, क्या हाल है क्या दिखा रहे हो, क्या हाल है क्या दिखा रहे हो, क्या गम है जिसको छुपा रहे हो। तुम इतना जो मुस्कुरा रहे हो, रेखाओं का खेल है मुकद्दर,
रेखाओं का खेल है मुकद्दर, रेखाओं का खेल है मुकद्दर, रेखाओं से मात खा रही हूँ, रेखाओं से मात खा रही हूँ, क्या गम है जिसको छुपा रहे हो तुम इतना जो मुस्कुरा रहे हो। एक माइक मिला कॉर्डलेस। होंठों से छू लो तुम मेरा गीत अमर कर, ये गाना तो हम सब मिलके गा सकते हैं। एक लाइन में गाऊंगा, आप रिपीट कीजिए। होंठों से छू लो तुम मेरा गीत अमर कर, बन जाओ मीत मेरी मेरी प्रीत अमर कर दो, ना उम्र की सीमा हो ना जन्म का वो बंधन, जब प्यार करे कोई तो देखे केवल मन, नई रीत चला कर तू ये रीत अमर कर, माइक ऑन भी कर दीजिए। नहीं चलेगा तो आपको दूसरा माइक। जोरदार तालियां करतार सिंह जी के लिए। सबसे पहले अनूप जी का शुक्रिया। आवाज देखिए भाई, यू आर सीइंग मास्टर एट हिज वर्क, नाउ यू विल नोविस एट हिज प्ले। जग ने छीना मुझसे जग ने छीना मुझसे मुझे जो भी लगा प्यारा, जग ने छीना मुझसे मुझे जो भी लगा प्यारा, सब जीता किए मुझसे मैं हर दम ही हारा, तुम हार के दिल अपना मेरी जीत अमर कर दो, तुम हार के दिल अपना
मेरी जीत अमर कर दो, बन जाओ गीत मेरे, मेरा गीत अमर कर दो, होठों से छू लो तुम मेरा गीत अमर कर दो, संगीत अमर कर दो, जगजीत अमर कर दो। अब बताइए मुझको सुनेंगे कि इनको सुनेंगे? थैंक यू सो मच। एक एक तो आपका और होना चाहिए, होना चाहिए ना, आइए ना, कुर्सी मिलेगी, आइए, ये मेरी कुर्सी लीजिए। नहीं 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 नहीं, आपकी कुर्सी तो कोई ले ही नहीं सकता। ये मेरे लिए बड़ी फख्र की बात है, इतने बड़े कलाकार मुझे अपने साथ बिठा के गाने का मौका दे रहे हैं। ये कहते हैं कि मेरा हक है, पर मैं इस बात को नहीं मानता, हक आजकल छीनना पड़ता है। कुछ न कुछ तो इतनी अच्छी ऑडियंस के सामने गा रहा हूं तो थोड़ा डर भी लग रहा है, तो ये गजल भी वैसी ही है। कुछ कुछ न कुछ तो जरूर होना है, सामना आज उनसे होना है, कुछ न कुछ तो, कुछ न कुछ तो, कुछ न कुछ तो जरूर होना है, सामना आज उनसे होना है, कुछ न कुछ तो जरूर होना है, सामना आज उनसे होना है। करो कुछ भी, तोड़ो फेंको, तोड़ो फेंको, रखो करो कुछ भी, तोड़ो फेंको, तोड़ो फेंको, रखो करो कुछ भी, दिल हमारा है, दिल हमारा है, दिल हमारा है, क्या खिलौना है, दिल हमारा है, क्या खिलौना
सामना आज उनसे होना है, कुछ ना कुछ तो गजल शेर है। जिंदगी और मौत का मतलब, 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 सामना आज उनसे होना है।
कुछ न कुछ तो जरूर हो बहुत बहुत शुक्रिया अनूप जी का बहुत बहुत शुक्रिया थैंक यू सो मच करतार जी की आवाज़ सुन के जगजी साहब की पूरी याद आती है वही अंदाज है और आज के प्रोग्राम का आपको ये बोनस मिला नजर ऊंची कर दी दुआ बन गई नजर ऊंची कर दी दुआ बन गई नजर नीची कर दी हया बन गई नजर उठा के दुआ मांगी जाती है और नजर झुक गई तो शर्म हो गई हया हो गई यहां एक लफ्ज आता है कजा कजा यानी मौत नजर ऊंची कर दी दुआ बन गई नजर नीची कर दी हया बन गई नजर तिरछी कर दी अदा बन गई नजर तिरछी कर दी अदा बन गई नजर फेर ली तो कजा बन गई लज्जतें गम बढ़ा दीजिए आबादी साहब का कलाम है लज्जतें गम बढ़ा दीजिए लज्जतें गम बढ़ा दीजिए आप फिर मुस्कुरा दीजिए आप फिर मुस्कुरा दीजिए लज्जतें गम बढ़ा दीजिए लज्जतें गम बढ़ा दीजिए ये शेर खास तौर पर हमारे जो नौजवान भाई लोग बैठे हैं उनके लिए शेर सुने याद कर लें काम आएगा चांद कब तक गहन में रहे चांद को जो ग्रहण लगता है उस पे शेर का चांद कब तक गहन में रहे चांद कब तक गहन में रहे अब तो जुल्फें हटा दीजिए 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 लज्जतें गम बढ़ा दीजिए लज्जतें गम बढ़ा दीजिए नई बात है शेर में मेरा दामन बहुत साफ है मेरा दामन
मेरा दामन बहुत साफ है, मेरा दामन बहुत साफ है, कोई तोहमत लगा दीजिए, कोई तोहमत लगा दीजिए, कोई तोहमत लगा दीजिए, लज्जत गम बढ़ा दीजिए, लज्जत गम बढ़ा दीजिए। ये शेर जो लोग बिल्कुल पीछे बैठे हुए उनके लिए, आप अंधेरे में कब तक रहें, आप अंधेरे में कब तक रहें, आप अंधेरे में कब तक रहें, फिर कोई घर जला दीजिए, फिर कोई घर जला दीजिए, फिर कोई घर जला दीजिए, लज्जतें गम बढ़ा दीजिए, लज्जतें गम बढ़ा दीजिए। आखिरी शेर पेश कर रहा हूं, एक समुंदर ने आवाज दी, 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 मुझको पानी पिला दीजिए, मुझको पानी पिला दीजिए, मुझको पानी पिला दीजिए, लज्जतें गम बढ़ा दीजिए, लज्जतें गम बढ़ा दीजिए, लज्जतें गम बढ़ा दीजिए। सारे मा पादा मरे रे मा पादा मरे करे सा, मा बदा सनी सादा, मा बदा सनी पगनी पद मगरी, रे मा पादा नी दा मरे गरे नी धरी सा, राम नाम की लूट है, राम नाम की लूट है, लूट सके तो लूट, अंतकाल पछताएगा जब, प्राण जाएंगे छूट, तेरे मन में राम तन में राम, मेरे भजनों से कितने फिल्मी गाने बने।
तेरे मन में राम तन में राम, तेरे मन में राम तन में राम, रोम रोम में राम रे, राम सुमिर ले ध्यान लगा ले, छोड़ जगत के काम रे, बोलो राम बोलो राम, बोलो राम राम राम, बोलो राम बोलो राम, बोलो राम राम राम, तेरे मन में राम तन में राम, रोम रोम में राम रे, राम सुमिर ले ध्यान लगा ले, छोड़ जगत के काम रे, बोलो राम बोलो राम, बोलो राम राम राम, बोलो राम बोलो राम, बोलो राम राम राम। इस भजन में प्रत्येक पंक्ति में एक सुंदर शिक्षा है, उसकी ओर ध्यान दें। माया में तू उलझा उलझा दर दर धूल उड़ाई है, माया में तू उलझा उलझा दर दर धूल उड़ाई, अब क्यों करता मन भारी जब माया साथ छुड़ाए, अब क्यों करता मन भारी जब माया साथ छुड़ाए, दिन को बीता दौड़ धूप में ढल जाए ना शाम रे, बोल राम बोल राम, बोलो राम राम राम, बोलो राम बोलो राम, बोलो राम राम राम, तेरे मन में राम तन में राम, रोम रोम में राम रे, राम सुमिर ले ध्यान लगा ले, छोड़ जगत के काम रे, बोल राम बोल राम, बोलो राम राम राम, बोलो राम बोलो राम, बोलो राम राम राम। तन के भीतर पांच लुटेरे डाल रहे हैं डेरा, तन के भीतर पांच लुटेरे डाल रहे हैं डेरा, वैसे हम लोग भी पांच ही बैठे हैं, ये कौन है पांच लुटेरे जो दिन रात हम सबको लूटा करते हैं, और इन पांचों को हम खूब खिलाते पिलाते रहते हैं, इनका पालन पोषण करते हैं, इनकी सेवा करते हैं, और ये हमको लूटते रहते हैं, हम इनकी सेवा करते रहते हैं, तो इन्हें पहचानिए, इनसे दूर रहिए, नहीं तो सब लूट के ले जाएंगे एक दिन। तन के भीतर पांच लुटेरे डाल रहे हैं डेरा, काम क्रोध मद लोभ मोह ने तुझको कैसा घेरा, काम क्रोध मद लोभ मोह ने तुझको कैसा घेरा, भूल गया तू राम रतन भूला पूजा का काम रे, बोलो राम बोलो राम, बोलो राम राम राम, बोलो राम बोलो राम, बोलो राम राम राम, तेरे मन राम तन में राम, रोम रोम में राम रे, राम सुमिर ले ध्यान लगा ले, छोड़ जगत के काम रे, बोल राम बोल राम, बोलो राम राम राम, बोल राम बोल राम, बोलो राम राम राम। अंतिम पंक्तियां हैं, और हमारे आपके जीवन में, सबके जीवन में, बचपन से लेकर बुढ़ापे तक जो होता है, जो गुजरता है, वो इन चार पंक्तियों में उतार दिया गया। एक बार मेरा बॉम्बे में एक कॉन्सर्ट हो रहा था, एक डेढ़ घंटा में गा चुका था,
पांच लोग आए, थोड़ा लेट आए, और उन्होंने आके गेटमैन को कहा कि भाई मुझे अंदर जाना है, देखो मेरे पास कार्ड्स हैं, सीट्स हैं सब। तो उसको रोक दिया उन्होंने कि नहीं आप अंदर नहीं जा सकते। तो उन्होंने कहा क्यों नहीं जा सकते? तो उसने बोला गेटमैन ने कि इसमें बड़ा रिस्क है। उसने कहा क्या रिस्क है भाई? कहते आप पांच लोगों को अंदर जाने के लिए हम दरवाजा खोलेंगे, सब बाहर आ जाएंगे। अंतिम पंक्तियां, और हमारे आपके जीवन में, सबके जीवन में, बचपन से लेके बुढ़ापे तक जो होता है, जो गुजरता है, वो इन चार पंक्तियों में उतार दिया गया। बचपन बीता खेल खेल में, भरी जवानी सोया। बचपन बीता खेल खेल में, भरी जवानी सोया। भरी जवानी सोया, भरी जवानी वायलिन पर पात्रा जी संगत कर रहे हैं, जोरदार तालियां। अब इनके साथ थोड़ी जुगलबंदी होगी। सारे रे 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 सारे रे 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 सारे रे ग म म ग म ग रे ग ज रे सारे रे ग ग म म ग ग म म ग ग रे सारे ग म प ग प ग म म ग रे ग पानी जर ज मवनी जर ज पवनी जर ज मवनी जर ज सारे मरे म ज पमरे मरे ज भवमरे मज सदरे रे मम पग मम रे रे धा धा सदरे रे मम धा धा मम रे रे धा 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 बा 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 मम मम रे रे धा सरे मवरे धा मवरे मरे धा मवरे भवमरे धा रे मम पग मम पग मम धा धा रे धा निजा धा रे धा बा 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 मम रे मज बचपन बीता खेल खेल में हरी जवानी बचपन बीता खेल खेल में भरी जवानी सोया देख बुढ़ापा अब क्यों सोचे क्या पाया क्या खोया देख बुढ़ापा अब क्यों सोचे क्या पाया क्या खोया देर नहीं है अब भी बंदे ले ले उसका नाम रे बलराम बलराम बोलो राम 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 बोलो राम बोलो राम बोलो राम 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 रोम रोम रे राम रे राम सुन ले राम लगा ले छोड़ जगत के काम रे बोल राम बोलो राम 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 बोलो राम बोलो राम बोलो राम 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 बोलो राम बोलो राम बोलो राम राम रंग दे चुनरिया
रंग दे चुनरिया, रंग दे चुनरिया, रंग दे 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 चुनरिया, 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 शाम पिया मोरी रंग दे चुनरिया, शाम पिया मोरी रंग दे चुनरिया, रंग दे चुनरिया, रंग दे चुनरिया, ऐसी रंग दे के रंग ना ही छूटे, ऐसी रंग दे के रंग ना ही छूटे, धोबिया धोए चाहे ये सारी उमरिया, धोबिया धोए चाहे ये सारी उमरिया, वो शाम पिया मोरी रंग दे चुनरिया, शाम पिया मोरी रंग दे चुनरिया, रंग दे रंग दे रंग दे रंग दे रंग दे रंग दे चुनरिया, लाल ना रंगाऊं मैं हरी ना रंगाऊं, लाल ना रंगाऊं मैं हरी ना रंगाऊं, अपने ही रंग में रंग दे चुनरिया, अपने ही रंग में रंग दे चुनरिया, हो शाम पिया मोरी रंग दे चुनरिया, शाम पिया मोरी रंग दे चुनरिया, चुनरिया चुनरिया, रंग दे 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 चुनरिया, बिना रंगाए मैं तो घर नहीं जाऊंगी, बिना रंगाए मैं तो घर नहीं जाऊंगी, बिना रंगाए मैं तो घर नहीं जाऊंगी, बीत ही जाए चाहे ये सारी उमरिया, बीत ही जाए चाहे ये सारी उमरिया, ओ शाम पिया मोरी रंग दे चुनरिया, शाम पिया मोरी रंग दे चुनरिया, रंग दे चुनरिया, रंग दे चुनरिया, मीरा के प्रभु गिरधर नागर, जल से पतला कौन है, एक प्रश्न और उसका उत्तर,
सुनने योग्य बात की। जल से पतला कौन है, कौन भूमि से भारी, कौन अगन से तेज है, कौन काजल से कारी। और इसका उत्तर, जल से पतला ज्ञान है और पाप भूमि से भारी, क्रोध अगन से तेज है, क्रोध अगन से तेज है और कलंक काजल से कारी। रंग दे चुनरिया मीरा के प्रभु गिरधर नाग, प्रभु चरणन में हरि चरणन में श्याम चरणन में लागी नजरिया, श्याम पिया मोरी रंग दे चुनरिया, श्याम पिया मोरी रंग दे चुनरिया, रंग दे चुनरिया हो रंग दे चुनरिया, रंग दे चुनरिया हो रंग दे चुनरिया, रंग दे चुनरिया, रंग दे चुनरिया, रंग दे चुनरिया हो रंग दे चुनरिया, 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 रंग दे चुनरिया। शाम तेरी बंसी कन्हैया तेरी बंसी, पुकारे राधा राम। शाम तेरी बंसी कन्हैया तेरी बंसी, शाम तेरी बंसी कन्हैया तेरी बंसी, पुकारे राधा नाम, लोग करे मीरा को यूं ही बदनाम, लोग करे मीरा को यूं ही बदनाम। इस भजन में जहां जहां ये लाइन आती है, लोग करे मीरा को यूं ही बदनाम, ये लाइन आप लोग गा दीजिए, बाकी गाना मैं गा दूंगा। तैयार हो जाए। श्याम तेरी बंसी कन्हैया तेरी बंसी, पुकारे राधा नाम, अब आप किसी को भी कह सकते हैं कि आपने मेरे साथ डुएट गाया। श्याम तेरी बंसी कन्हैया तेरी बंसी, पुकारे राधा नाम, सांवरे की बंसी को बजने से काम, सांवरे की बंसी को बजने से काम, राधा कवि श्याम। कौन जाने बांसुरिया किसको बुलाए, जिसके मन भाए वो उसी के गुण गाए।
कौन जाने बांसुरियां किसको बुलाए, जिसके मन भाए वो उसी के गुन गाए। कौन नहीं बंसी की धुन का गुलाम, कौन नहीं बंसी की धुन का गुलाम। लोग सांवरे की बंसी को बजने से काम, सांवरे की बंसी को बजने से काम। राधा का हो जमुना की लहरे, जमुना की लहरे किसका नहीं है बोलो कृष्ण कन्हैया। जमुना की लहर बंशी बटकी छैया, किसका नहीं है बोलो कृष्ण कन्हैया। शाम का दीवाना कृष्ण का दीवाना तो सारा ब्रज धाम, शाम का दीवाना तो सारा ब्रज धाम। राधा का भी शाम वो तो मीरा का भी शाम, राधा का भी शाम वो तो मीरा का भी शाम। शाम तेरी बंसी कन्हैया तेरी बंसी पुकारे, राधा नाम लोग करे मीरा को यूं ही बदनाम, लोग करे मीरा को यूं ही बदनाम, लोग करे मीरा को यूं ही बदनाम। गामा दानी सारे धाम, मदानी सानी साधाम, रे गा मा दा मा गर गर सा। जग में सुंदर है दो नाम, जग में सुंदर है दो नाम, दो नाम, दो नाम, दो नाम, दो नाम, दो नाम, दो नाम। जग में सुंदर है दो नाम, चाहे कृष्ण कहो या राम। जग में सुंदर है दो नाम, चाहे कृष्ण कहो या राम। बोलो राम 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 बोलो, श्याम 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 बोलो, राम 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 बोलो, श्याम श्याम श्याम। जग में सुंदर है दो नाम, चाहे कृष्ण कहो या राम। जग में सुंदर है दो नाम, चाहे कृष्ण कहो या राम। बोलो राम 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 बोलो, श्याम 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 बोलो, राम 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 बोलो, श्याम श्याम श्याम। एक विशेषता है इस भजन में, भगवान राम और भगवान कृष्ण
दोनों का वर्णन एक साथ प्रत्येक पंक्ति में किया गया। ये ध्यान में रख के सुने तो एक नया आनंद आएगा। माखन ब्रिज में एक चुरावे, माखन ब्रिज में एक चुरावे, एक बेर भिलनी के खावे। माखन ब्रिज में एक चुरावे, एक बेर भिलनी के खावे। प्रेम भाव से भरे अनोखे, दोनों के हैं काम, चाहे कृष्ण कहो या राम। जग में सुंदर हैं दो नाम, चाहे कृष्ण कहो या राम। बोलो राम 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 बोलो, श्याम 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 बोलो, राम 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 बोलो, श्याम श्याम श्याम। एक कंस पापी को मारे, एक कंस पापी को मारे, एक दुष्ट रावण संहारे। एक कंस पापी मारे, एक दुष्ट रावण संहारे। दोनों दीन के दुख हरत है, दोनों बल के धाम, चाहे कृष्ण कहो या राम। जग में सुंदर है दो नाम, चाहे कृष्ण कहो या राम। बोलो राम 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 बोलो, श्याम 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 बोलो, राम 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 बोलो, श्याम श्याम श्याम। एक राधिका के संग राजे, एक राधिका के संग राजे, नीरी धारी मारो गरे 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 गरे। तबले पर देवेंद्र भारती संगत कर रहे हैं। अब इनके साथ थोड़ी जुगलबंदी होगी। Gagare mama gagare mama ni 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 ni
एक राधिका के संग राधे एक सिंगर और एक तबला प्लेयर की बड़ी दोस्ती थी, जैसे मेरी और देवेंद्र जी की बड़ी दोस्ती। दोनों खूब खाते पीते मौज करते थे, प्रोग्राम्स करते थे। तो एक दिन शाम को दोनों बात कर रहे थे तो थोड़े इमोशनल हो गए, एक आज ज्यादा ले ली होगी। तो सिंगर ने कहा कि देखो यार, हम दोनों का इतना साथ है और सच तो ये है कि सबको जाना है, जो आया है वो जाएगा, एक साथ भी नहीं जाना, अलग अलग जाना। तो हम दोनों में जो पहला चला गया तो दूसरे का मन नहीं लगेगा, तो एक वादा कर लेते हैं कि जो पहले जाएगा वो दूसरे के सपने में आएगा, रोज मिल जाएगा, इस तरह मिल लिया करेंगे। तो ये वादा हो गया कि जो पहले जाएगा वो दूसरे के सपने में रोज मिलने आएगा। तो कुछ चांस की बात थी कि वो तबला प्लेयर पहले चला गया, इत्तेफाक की बात थी, पहले चला गया। और एक महीने तक सिंगर के सपने में नहीं आया मिलने। तो सिंगर रोज सुबह उठे और उसको गालियां दे, कल नहीं आया, कल नहीं आया, कल नहीं आया, एक महीना नहीं आया। खैर वो एक महीने बाद सपने में आया, तो पहले तो सिंगर ने उससे खूब लड़ाई की कि बड़े बड़े वादे करके कह दे, गायब हो गया एक महीना, याद ही नहीं आई। तो वो तबला पर बोला, यार क्या करूं, ऊपर जाके इतना बिजी हो गया हूं, टाइम ही नहीं है। तो सिंगर ने पूछा, ऊपर जाके बिजी हो गए, वहां क्या काम है भाई? वो बोला, अरे तुमको पता नहीं, कभी वहां मोहम्मद रफी नाइट हो रही है, मुझे बुलाते चलो तबला बजाओ, कभी किशोर कुमार नाइट हो रही है, आजकल वहां रोज जगजीत सिंह नाइट होती है, सुबह सुबह 6 बजे बिस्मिल्ला खान साहब उठा देते हैं, उठो रियाज करो, टाइम ही नहीं मिलता। तो सिंगर ने कहा, कमाल यार, इतना बिजी हो गए तुम, अब तुमको हमारी याद कैसे आई एक महीने बाद? वो बोला, मैं तो ये बताने आया हूं कि अगले हफ्ते तुम्हारा प्रोग्राम वहां बुक हो गया। एक राधिका के संग राजे, एक राधिका के संग राजे, एक जानकी संग विराजे, चाहे सीता राम कहो, चाहे सीता राम कहो या बोलो राधे श्याम, चाहे कृष्ण कहो या राम, जग में सुंदर है दोना, चाहे कृष्ण कहो या राम, बोलो राम, बोलो राम। तुलसी तुलसी सब कहे, तुलसी तुलसी सब कहे, तुलसी बन की घास। एक छोटा सा पौधा होता है तुलसी का। तुलसी तुलसी सब कहे, तुलसी बन की घास, हो गई कृपा राम की तो बन गए तुलसी दास। बोल राम सीता राम, बोल राम सीता राम, बोल राम सीता राम। आइए सब मिलकर गाएं, बोलो राम सीता राम।
बोलो राम सीता राम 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 अपने साथी कलाकारों से एक बार फिर आपका परिचय करा रहा हूं आपकी तालियों से इनका हौसला बढ़ेगा गिटार पर अजय मिश्रा पर राकेश पात्रा जोरदार तहत फिर से कैलाश पात्रा जी के लिए साइडिज्म पर अनुरोध जैन तबले पर देवेंद्र भारती हारमोनियम पे अनूप जलोटा जग में सुंदर है दो नाम चाहे कृष्ण कहो या राम बोलो राम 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 बोलो श्याम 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 आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद देना चाहता हूं कि आपने एक बहुत अच्छे कॉज के लिए बहुत अच्छे काम के लिए सहयोग दिया है साथ दिया है कोशिश हमारी यही है कि
सब लोग इस बात को समझें जानें कि अगर आपको सच में हीरो बनना है तो उसका एक ये भी तरीका है कि आठ लोगों की जान बचा दीजिए, वो आठों के आप हीरो हुए। एक इंसान आठ लोगों को नया जीवन दे सकता है और उन आठों की फैमिली, उनका परिवार जो है, उसके लिए तो आप हीरो ही हो गए हमेशा के लिए। तो आपको बहुत बहुत धन्यवाद, यही मैसेज सबको पहुंचाइए। आज का ये कार्यक्रम मनोरंजन के लिए नहीं था, एंटरटेनमेंट के लिए नहीं था, इसी मैसेज के लिए था जो मैं आपको दे रहा हूं। तो आप सबको बहुत बहुत शुक्रिया, फिर मौका मिलेगा, फिर मिलेंगे। जग में सुंदर है दो नाम, चाहे कृष्ण कहो या राम। जग में सुंदर है दो नाम, चाहे कृष्ण कहो या राम। बोलो राम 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 बोलो, श्याम श्याम श्याम। बोलो राम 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 बोलो, श्याम श्याम श्याम। बोलो राम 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 बोलो, श्याम श्याम श्याम। एक सेकंड, तुम्हें मत काटिएगा। पीछे पीछे नाम से एक ग्रुप में खींच रहे हैं सब लोग। आज चली आ जाएगा। प्रॉब्लम प्लीज प्लीज के कैन हैव वन असली कैमरा हो। यस वन मोमेंट। यस थैंक यू। ये फेसबुक कैमरा है, व्हाट्सएप कर दे, मेरे व्हाट्सएप कर दे, मुझे भी एडिट कर दो। आई विल सेंड प्लीज उन लोग कीजिएगा। आइए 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 मोना, इधर आओ थोड़ा सा। वेरी नाइस।
आगे इंटरव्यू